पिलाटी जितेबाला ऑफिस को बाहरला ता स्त्री ताकू डाकिला से कहला कि मोर किसी टंका दरकार आ से कहला कि कौन पाई आ कहला कि केते टंका से कहला कि 1 लाख टंका ता से कहला कि एते टंका नहीं कि करिवो कोन मते सब सत कुह ता स्त्री कहला कि घर को पठेबार अछि कहीं ना निज भौणीर बाहागर अच्छी से बापा कहते तो मुझे तुमको टंका मागिली ता स्वामी शुणिकी आश्चर्य से कहला कौन मुझे सदाबले तुम परिवार को साहाय्य करुथी मु कौन टंकार गछ रुईची कि से कहला कि एवं परा तुम भौणीर बाहागर जाइए पुणी तुम बापांकर मेडिकल केस पुणी आउ जन भौणी को मुझे टंका देवी ता स्त्री को से गाड़ी देला आगू ता स्त्री सहित से कर कौन भिडटी देखा रामचंद्र भक्त हेल्ले भिड को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स रे जय श्री राम लिखिक निश्चय सेंड कर शेष ता स्त्री को गाड़ी देवा कारण से टंका देला ना चलीगला ता स्त्री देखी सब आश्चर्य कांदा लगला।